Christmas. How are you? I hope you are doing well during the lockdown period. And you are enjoying your lockdown by using some of the technical works, some of the classes, many things you are doing. This is Virendra, your IT instructor. I'm here to give you some of the most important information about your employability skill. Basically, this video is for class 11, and class 11 student will learn here many things. So first of all, I just want to welcome all the students, all the participants to my YouTube channel. And after welcoming all the students, without wasting any of the time, I just want to start this video. So let's show you the next slide. Yes, right now we are going to study about part A, that is your employability skill. And we, in this video, we are having unit 1, that is communication skill. So what are the content about this? Let me show you. These are the contents that we are going to study here, and we will try to finish it, that is session 1, that is introduction to communication, number 2, verbal communication, number 3, non-verbal communication. I will try to finish it out, these 3 sessions in this video, and rest will come in another video. Okay students, now we are going to start session 1, that is introduction to communication. So इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हमें सबसे पहले ये जानना होगा कम्युनिकेशन होता क्या है. कम्युनिकेशन को देखा जाए हिंदी में बोलते हैं संचार. यहाँ पर जो कम्युनिकेशन है उसका बेसिकली क्या मतलब है, मैं आपको एक फिगर के जरिए समझाने की कोशिश करता हूँ. इन दिस फिगर व्हाट यू आर सीइंग हियर, देयर इज अ वन सेंडर and another one is receiver. Now sender is asking that where are you going. Now the receiver is giving the answer, I am going to home. It means that the sender is asking some kind of information, some kind of question, and the receiver is giving some kind of information. So sending the information or receiving the information, that is called communication. Means two persons are making a communication, and that communication happen with the help of sender, receiver and medium. Means whenever our information is sent to the receiver end, that information is going to travel from any of the media, and that media may be anything. And once the receiver is received the information, it giving the confirmation by saying something. So this is called what kind of communication process. Now coming to the next page, see in next page you are able to see that here one small line is written here, that is what is communication. Try to understand here. I'm going to highlight, see this one, I'm talking about this one. Communication is the sharing of information between two or more individuals or within the group to reach a common understanding. मतलब क्या हुआ कि communication मतलब होता है sharing of information. जब आप अपनी information को share करेंगे तो दो या दो से ज़्यादा individuals के बीच में आप करेंगे, वो आपका कहलाएगा communication. और जो communication word है वो एक Latin word से आया है communicare. और इस communicare का जो word meaning है वो आपका होगा टू शेयर. उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ तक किसी प्रकार की किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं आएगी. अब मैं आता हूँ अपने नेक्स्ट स्लाइड की तरफ, नेक्स्ट पेज की तरफ. सॉरी थोड़ा सा ऊपर, थोड़ा सा ऊपर, ये आपका नीचे आ गया. यस, यहाँ पे थे हम लोग.
और अब हम आते हैं इसके जस्ट नेक्स्ट वाले पे। यस, अब हमें ये समझना है कि कम्युनिकेशन का क्या महत्व है, व्हाट आर द इम्पोर्टेंस ऑफ कम्युनिकेशन। तो अब आपको यहाँ मैं समझाने के लिए यहाँ पर मैं कुछ लाइनें आपके लिए रीड करूँगा और उम्मीद करूँगा कि आपको मैं समझाऊँ, आपको ये समझ में आएगा ज़रूर। देखिए, जब आप किसी से कम्युनिकेट करते हैं आप, तो आप अपनी क्षमता के हिसाब से ही कम्युनिकेट करते हैं आप। जैसे योर एबिलिटी टू कम्युनिकेट क्लियरली एंड शेयर थॉट्स, फीलिंग एंड आइडियाज विद द हेल्प यू इन ऑल योर रिलेशंस विद आवर पीपल, विद अदर पीपल। मतलब क्या हुआ कि आपकी जो एबिलिटी है कम्युनिकेट करने की, वो या तो आप अपनी फीलिंग्स को शेयर करके करोगे, अपने आइडियाज को शेयर करके करोगे, अपने थॉट्स को शेयर करोगे दूसरे पर्सन को। अगर आप स्टूडेंट हो, यू मे स्टडी एनी लैंग्वेज बट इट इज नॉट इम्पॉर्टेंट यू आर एबल टू रीड, राइट, स्पीक एंड लिसन। चार बातों का आपको ध्यान रखना है कि अगर आप स्टूडेंट हो और आपको कोई लैंग्वेज समझने आपने जान रखी है, और ये कोई ज़रूरी नहीं है कि अगर आपको लैंग्वेज आती हो तो आपको प्रॉपर तरीके से लिखना आता हो, पढ़ना आता हो, सुनना आता हो, ठीक है। तो यहाँ पर चार चीज़ें कौन कौन सी हैं, रीड, राइट, स्पीक एंड लिसन। अगर हमें प्रॉपर तरीके से किसी से कम्युनिकेट करना है तो ये चार चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। अब स्पीकिंग मोर देन वन लैंग्वेज कैन हेल्प यू टू कम्युनिकेट वेल विद अदर अराउंड द वर्ल्ड। यस बिल्कुल, कि अगर आपको हिंदी, इंग्लिश, तेलुगु, मलयालम कई सारी भाषाएं आती हैं, तो जाहिर सी बात है अगर आप उन राज्यों में जाओगे आप तो आसानी से कम्युनिकेट कर सकते हो। बट वेन यू एबल टू नो इंग्लिश, लर्निंग इंग्लिश कैन हेल्प यू टू कम्युनिकेट विद पीपल हु अंडरस्टैंड इंग्लिश बिसाइड्स द लैंग्वेज। मतलब क्या हुआ कि आपको अगर इंग्लिश आती है तो आप इंग्लिश में आप किसी से भी कम्युनिकेट कर सकते हो आप, लेकिन आप उनसे प्रयास मत करिए जो आपके घर के सदस्य हैं, मे भी हो सकता है कि इंग्लिश ना आता हो, तो आप उनसे संपर्क करने की ज़रूरत नहीं है। यानी कि घर में आप मदर टंग का इस्तेमाल कर सकते हैं आप, और आप किसी प्रोफेशनल से बात कर रहे हैं तो इंग्लिश से आप बात कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो कम्युनिकेशन स्किल है वो उसमें क्या क्या चीज़ें हमें ज़रूरत पड़ती है, जैसे कम्युनिकेशन स्किल आर नीडेड टू इन्फॉर्म। मतलब क्या हुआ कि जब हम कम्युनिकेशन स्किल का इस्तेमाल करते हैं तो हम किसी को इन्फॉर्म, अपनी स्किल की हेल्प से किसी को भी इन्फॉर्म कर सकते हैं, किसी को सूचित कर सकते हैं, ठीक है। एग्जांपल क्या है, कम्युनिकेटिंग द टाइम ऑफ अ मीटिंग। यानी कि अगर आप आपको किसी क्लास का समय बताना है या आपको मीटिंग का टाइम बताना है, तो जाहिर सी बात आप इन्फॉर्म कर रहे हो, आप बेहतर कम्युनिकेशन स्किल्स के जरिए आप इस्तेमाल कर रहे हो। नेक्स्ट इज इन्फ्लुएंस, इंप्लीमेंट, प्रभावित करना। यानी कि अगर आप खुद कम्युनिकेशन स्किल है आपके पास, तो मान लीजिए आप जाते हैं आप किसी शॉपकीपर के पास, वहाँ पे आप कम्युनिकेशन स्किल की हेल्प से आप अच्छे से बार्गेनिंग कर सकते हैं, अच्छे से नेगोशिएशन कर सकते हैं आप। और तीसरी चीज, कम्युनिकेशन स्किल से और क्या कर सकते हैं, एक्सप्रेस फीलिंग्स। यस, अब देखिए एग्जाम्पल क्या है, टू से और टू शो दैट यू आर एक्साइटेड अबाउट सक्सेस अबाउट द गिवन टास्क। मतलब क्या हुआ कि जब आप बहुत खुश होते हो, आपको सफलता मिल जाती है, बहुत एक्साइटेड हो जाते हो, अगर घर में बहुत अच्छा बना है तो मम्मी से बोलते हो कि हाँ ये बहुत अच्छा बना है ये, तो उम्मीद करता हूँ मैं कि आपको ये तीनों ही पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। अब हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, और वो आपका टॉपिक है एलिमेंट्स ऑफ कम्युनिकेशन। मैं थोड़ा सा स्क्रॉल कर रहा हूँ आपको पूरा फिगर दिखाने के लिए, ठीक है। अब आप देखिए इसको आप, कि जब हम कम्युनिकेशन इस्टेब्लिश करते हैं तो कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत होती है, ऑलरेडी मैं इसको मैं डिस्कस कर चुका हूँ मैं। सो इन द एलिमेंट्स ऑफ कम्युनिकेशन बेसिकली अकॉर्डिंग टू मी ओनली थ्री थिंग्स आर रिक्वायर्ड, नंबर वन सेंडर, नंबर टू मीडियम, नंबर थ्री रिसीवर। इन द फर्स्ट पॉइंट यू आर एबल टू सी हियर, लाइकवाइज आई एम गोइंग टू शो यू हियर। आप यहां पे देखिए इस वीडियो पे, द कम्युनिकेशन प्रोसेस स्टार्ट विद द सेंडर। यस, यानी कि कम्युनिकेशन प्रोसेस को शुरू करने वाला कौन है, सेंडर। स्टेप टू,
सेंडर सेंड अ मैसेज, यानी कि अब सेंडर कोई मैसेज भेजेगा। अब क्या होगा, किसी माध्यम की हेल्प से, किसी मीडियम की हेल्प से वो आपका एक जगह से दूसरी जगह जाएगा। तो यहाँ पर चैनल इस्तेमाल होता है। चैनल आपका कोई भी हो सकता है, फोन है, फेस टू फेस टॉकिंग है, राइटिंग है, कुछ भी हो सकता है। नाउ नाउ आफ्टर दैट इट इज रिसीव्ड टू द रिसीवर एंड। नाउ अब आपका क्या होगा, द रिसीवर इज ट्राइंग टू अंडरस्टैंड, ट्राइंग टू इंटरप्रेट द मैसेज एंड आफ्टर दैट गिव द कंफर्मेशन और फीडबैक टू द सेंडर। तो राइट नाउ सेंडर इज एनकोडिंग द मैसेज, मीन्स किसी भाषा में, किसी भी भाषा में बोलने का प्रयास कर रहे हैं एंड रिप्लाइंग, मीन्स वंस द मैसेज रिसीव टू द रिसीवर एंड इट मीन्स दे आर डूइंग द डिकोडिंग वर्क। डिकोडिंग मीन्स वट एवर द मैसेज रिसीव ट्राइंग टू इंटरप्रेट इन हर लैंग्वेज। सो दिस इज द एलिमेंट्स ऑफ कम्युनिकेशन। नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट पेज। सो अब आपको यहाँ पर एक चीज आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट जो ध्यान रखना है कि कम्युनिकेशन इज द टू वे प्रोसेस, यानी कि आप इंफॉर्मेशन दे रहे हो और इंफॉर्मेशन रिसीव कर रहे हो, इसलिए इसको कहा गया है टू वे प्रोसेस। सो कम्युनिकेशन इज अ टू वे एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन, दैट इज गिविंग एंड रिसीविंग। सो स्पीकिंग एंड राइटिंग टू समवन आर एग्जांपल्स ऑफ गिविंग इंफॉर्मेशन। मतलब क्या हुआ कि अगर कोई चीज आप दे रहे हो आप, तो या तो आप बोल करके दे सकते हो या लिख करके दे सकते हो। ये आपका एग्जांपल हो गया गिविंग इंफॉर्मेशन के लिए। लेकिन रिसीविंग इंफॉर्मेशन, जब वो इंफॉर्मेशन रिसीव करेगा तो वो हो सकता है कि रिसीव करने के लिए जो एग्जांपल होगा वो रीड करके हो सकता है या सुन करके हो सकता है। तो ये दो एग्जांपल हो गए आपके रीडिंग द, आपका हो गया रिसीविंग द इंफॉर्मेशन। अब हम आते हैं आपके आपके नेक्स्ट टॉपिक पर। अब जो आपका टॉपिक है वो है आपका पर्सपेक्टिव इन कम्युनिकेशन। थोड़ा सा मैं आपको स्क्रॉल कर देता हूँ ताकि आपको पूरा दिखे। यस, पर्सपेक्टिव इन कम्युनिकेशन। तो सबसे पहले पर्सपेक्टिव का मतलब हमें समझना होगा। पर्सपेक्टिव को हिंदी में मतलब होता है संभावना, मीनिंग इज संभावना, पॉसिबिलिटी। सो अकॉर्डिंग टू दिस व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दैट, द पर्सपेक्टिव आर द आइडियाज, व्यूज और फिक्स वे ऑफ थिंकिंग। मतलब कि आप किस तरह से सोच रहे हो, किस तरह से व्यूज अपने दे रहे हो, किस तरह से आइडियाज अपने बता रहे हो आप, दैट इज कॉल्ड पर्सपेक्टिव। ये आपकी संभावना हो सकती है, ओके। लेकिन ये जो पर्सपेक्टिव है कभी कभी कम्युनिकेशन को इफेक्ट डालते हैं। जैसे एग्जांपल देता हूँ मैं, इफ यू हैव अ फिक्स आइडिया दैट योर टीचर और योर फादर इज अ स्टेट। जैसे आपने अपने फादर के बारे में एक पर्सपेक्टिव धारणा बना रखी है आपने कि मेरे पापा तो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं, मेरे टीचर तो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है। हो सकता है कि वो आपके आपके कार्यों को देख करके, आपके कामों को देख करके वो आपके समय समय पर आपके बहुत फ्रेंडली हो जाएं, बहुत ही आपके क्लोज हो जाएं, और उसके बाद आपके प्रॉब्लम को भी सॉर्ट आउट कर दें। तो यहाँ पर ये एक पर्सपेक्टिव का एग्जाम्पल है कि यहाँ पर हम अलग अलग तरह की धारणाएँ, अलग अलग तरह की संभावनाएँ हो सकती हैं। नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट, दैट इज फैक्टर्स अफेक्टिंग द पर्सपेक्टिव इन कम्युनिकेशन। ऐसे कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो कम्युनिकेशन को प्रभावित करते हैं। नाउ अब इसमें जो आपके बैरियर्स हैं, वो बैरियर्स आपको एक टेबल की फॉर्म में दे रखा है, मैं आपको एक एक करके समझाने का प्रयास करूँगा। सो फर्स्ट वन इज, फर्स्ट फैक्टर इज लैंग्वेज। किस तरह से, आप सोचिए कि आप यहाँ पर कम्युनिकेशन में लैंग्वेज को बैरियर कह रहे हो, आप कैसे पॉसिबल है? आपको यहाँ एग्जांपल से क्लियर देता हूँ। सपोज करिए आपने किसी इनकरेक्ट वर्ड का इस्तेमाल कर लिया, या फिर आप किसी लैंग्वेज को आप नहीं जानते, तब क्या होगा? अब देखिए यहाँ पर लैंग्वेज कैन एक्ट एज अ बैरियर ऑफ कम्युनिकेट व्हाट वन विशेस टू कन्वे। मतलब ये हुआ कि अगर आपने यहाँ पर कुछ इनकरेक्ट वर्ड बोल दिया या आप लैंग्वेज नहीं जानते, तो जाहिर सी बात है कम्युनिकेट कैसे करेंगे आप? एग्जांपल देखिए, लैंग्वेज कैन एक्ट एज अ बैरियर व्हेन एन इंडियन हु ओनली नोज हिंदी एंड चाइनीज नो अदर लैंग्वेजेस। मतलब अगर आपको हिंदी और चाइनीज में आपस में बात करनी है, तो अगर आपको लैंग्वेज दोनों लैंग्वेजेस पता हैं एक दूसरे को, तब तो आप कम्युनिकेट कर लोगे, अदरवाइज नहीं कर पाओगे। इट मीन्स हम कह सकते हैं कि लैंग्वेज एक बैरियर है।
आगे बात करते हैं हम विजुअल परसेप्शंस। यहाँ पर सबसे पहले हमें ये समझना है कि आपका परसेप्शंस का क्या मतलब हो सकता है। परसेप्शन का मतलब हो सकता है अनुभव, अनुभूति, ये इसका मतलब है। अब हम देखते हैं यहाँ पर कि किस तरह से विजुअल परसेप्शन होता है। जैसे किसी सामने वाले व्यक्ति को अगर आपने मान लीजिए देखा आपने और उसके कपड़े फटे हुए हैं, तो आप कहोगे ये भिखारी है और ये आपके किसी का लायक नहीं है, ये कुछ भी नहीं कर सकता है ये। लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है, हो सकता वो दिखावा कर रहा हो, ठीक है। तो अगर कोई इंसान अगर कपड़े फटे हुए पहना या प्रेस किए हुए नहीं पहना है, तो हो सकता है कि वो आपके परसेप्शन के हिसाब से ना हो, कुछ दिखावा कर रहा हो। तो दिस इज कॉल्ड विजुअल परसेप्शन। नेक्स्ट इज पास्ट एक्सपीरियंस। ये भी एक तरह का बैरियर है। ये कैसे, देखिए जरा, लेटिंग आवर अर्लियर एक्सपीरियंस स्टॉप अस फ्रॉम अंडरस्टैंडिंग और कम्युनिकेटिंग क्लियरली। बिल्कुल, कि आपके पास जो पुराना अनुभव है, जो पुराने आपने जो अंडरस्टैंडिंग्स आपके हैं, वो भी एक तरह का बैरियर हो सकता है। कैसे, जैसे यहाँ देखिए आप, शॉपकीपर चीटेड मी लास्ट टाइम, लेट मी बी केयरफुल। कि एक शॉपकीपर ने लास्ट टाइम आपको चीट किया है, तो आपके मन में एक धारणा बन गई, एक अनुभव हो गया आपको कि हो सकता है अगली बार भी चीट करे, तो आप अलर्ट हो जाओगे। आप ये भी एक तरह का क्या है कि आप कम्युनिकेट करने से डर हो गया, आप ये भी एक तरह कहते हो गया बैरियर। नाउ नेक्स्ट इज प्रिड्यूस, प्रिजिड्यूस। ये क्या होता है देखते हैं। प्रिड्यूस का मतलब होता है हिंदी में जो मतलब है पूर्व धारणा, कि आप पहले से ही आप धारणा बना चुके हो। आप कैसे, इसको समझने की कोशिश करते हैं। फिक्स आइडियाज सच एज थिंकिंग नो वन इन माई क्लास लिसन टू मी मे स्टॉप स्टूडेंट फ्रॉम कम्युनिकेटिंग ओपनली इन द क्लास। मतलब क्या हुआ कि अब आप मान लीजिए कोई न्यू टीचर आपकी क्लास में गया और आप सभी लोग शोर कर रहे हो, आप तो हो सकता है टीचर ने पहले से ही धारणा अगर बना दिए कि मैं जब जाऊँगा क्लास के बच्चे शांत होंगे नहीं, शोर करते रहेंगे, उनके कहने के बाद भी आपकी बात नहीं सुनी जाएगी। तो अगर आप इस तरह की पूर्व धारणा बनाए, तो जाहिर सी बात है कि आप लोगों से, बच्चों से कम्युनिकेट कैसे करोगे आप। इसको हम बोलते हैं पूर्व धारणा, यानी कि प्रिवियस। अब हम बात करते हैं फीलिंग्स की। ये भी एक तरह का बैरियर है। कैसे, आवर फीलिंग्स एंड इमोशंस सच एज लैक ऑफ इंटरेस्ट और नॉट ट्रस्टिंग द अदर पर्सन अफेक्टिंग द कम्युनिकेशन। यानी कि फीलिंग का मतलब ये हुआ कि जिस इंसान पे आप ज़्यादा भरोसा करते हो उस पर तो आप कम्युनिकेट कर लोगे, लेकिन अगर भरोसा कम है तब कम्युनिकेट नहीं कर पाओगे, आपने फीलिंग्स को शेयर नहीं कर पाओगे आप। इसका मतलब ये कि बैरियर हो सकता है। आगे हम बात करते हैं हम इन्वायरमेंट की। जैसे यहाँ लिखा हुआ है आपका कि इन्वायरमेंट किस तरह से बाधा होगा, नॉइज और डिस्टर्बेंस इन द सराउंडिंग मे टेक कम्युनिकेशन डिफिकल्ट। यस, आसपास का माहौल अगर ठीक नहीं है तो जाहिर सी बात है कि आप कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे। जैसे आप रास्ते में जा रहे हैं आप और आप वॉक करते करते बात कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है वॉक करते करते जब बात करेंगे आप किसी रोड पे, अचानक से एक्सीडेंट, आपका किसी कोई गाड़ी सामने आ गई, वहाँ कम्युनिकेशन आपका रुक गया, ठीक है। तो यहाँ पर इन्वायरमेंट या बहुत ज़्यादा शोर है, तो बहुत ज़्यादा शोर है जाहिर सी बात है जो डिस्टर्बेंस और बात कैसे करेंगे आप, इट नॉट पॉसिबल। नेक्स्ट वन इज पर्सनल फैक्टर, योर ओन फीलिंग्स, हैबिट एंड वे ऑफ थिंकिंग। फॉर एग्जाम्पल, फियर, लो कॉन्फिडेंस मे मेक कम्युनिकेशन डिफिकल्ट। यस, कि आपके कुछ पर्सनल फैक्टर्स भी हो सकते हैं जो बैरियर की तरह काम करेंगे कम्युनिकेशन। कैसे, आपकी जो कुछ हैबिट्स हैं, कुछ आपकी थिंकिंग है, कुछ आपकी फीलिंग्स हैं, वो अगर आपके पास कॉन्फिडेंस, आपको वो चीज़ हो सकता है कि आपकी कॉन्फिडेंस को कम कर दें। जब कॉन्फिडेंस कम होगा तो जाहिर सी बात कम्युनिकेट नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट वन इज कल्चर। कल्चर में देखते हैं, साइन विच हैव अ डिफरेंट मीनिंग इन डिफरेंट कल्चर। सच है, यहाँ पर देखिए कि जो सिंबल, जो साइन आप इस्तेमाल कर रहे हो उसके कई सारे मतलब हो सकते हैं, वो भी एक तरह का बाधा है। जैसे आपने किसी को अंगूठा दिखाया, थंब दिखाया, तो थंब का मतलब होता है कि हाँ आपने गुड जॉब किया है। लेकिन कई सारे ऐसे स्टेट में थंब का मतलब कुछ और भी हो सकता है, कि आप इंसल्ट कर रहे हो। आप अगर आपका अंगूठा ऊपर है तो कहोगे गुड जॉब, अंगूठा नीचे है इसका मतलब आप परफॉर्मेंस नहीं दिया आपने। ओके, तो दिस इज कॉल्ड अ बैरियर इन कम्युनिकेशन एंड दिस आर द ऑल पॉइंट्स। लेट मी कम टू द नेक्स्ट वन। सी, नेक्स्ट वन इज इफेक्टिव कम्युनिकेशन। मीन्स हम अपने अपने कम्युनिकेशन को इफेक्टिव कैसे बनाएं।
जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूँ, मैं तो मैं इन इन जो फिगर के हिसाब से इन सभी चीज़ों का ध्यान रखने का प्रयास कर रहा हूँ मैं। सो इफेक्टिव कम्युनिकेशन में 7 C's आते हैं। C's का मतलब समझते हैं, पहले C का मतलब है क्लियर, नेक्स्ट कंसाइज, कंप्लीट, करेक्ट, कोहरेंट, कंप्लीट एंड कंटिन्यूस। ये 7 C's हैं। ये बहुत ही अच्छे तरीके से अगर आपको ये पता है तो जाहिर सी बात है आप अपने किसी भी इंसान से, किसी भी प्रोफेशनल से आप अच्छी तरीके से कम्युनिकेट कर सकते हैं। नाउ ओके, नाउ गिव यू आर जस्ट गोइंग गिविंग द क्लियर पिक्चर ऑफ दीज थ्री थिंग। लेट मी स्क्रॉल डाउन। सी, क्लियर, क्लियर का मतलब समझते हैं हम। बी क्लियर अबाउट व्हाट यू वांट टू से एंड राइट। यस, कि जब आप किसी भी चीज़ को कहना चाहते हैं बिल्कुल आप वो चीज़ स्पष्ट रखिए, आप स्पष्ट कहिए, स्पष्ट लिखिए। कंसाइज, कंसाइज मीन्स यूज सिंपल वर्ड्स एंड से ओनली व्हाट इज नीडेड। मतलब क्या हुआ कि जब कभी भी आप किसी से बातचीत करें, किसी से कम्युनिकेट करें, सिंपल वर्ड्स का इस्तेमाल करें आप, जरूरत के हिसाब से समझिए आप। कंक्रीट, कंक्रीट का मतलब होता है, देखा जाए वो कंक्रीट मतलब जो पत्थर होते छोटे वो बिल्कुल ठोस होते हैं वो, तो यहाँ ठोस कहने का मतलब क्या हुआ, यूज एग्जैक्ट वर्ड और फ्रेजेस, फैक्ट और फिगर्स, एग्जैक्ट चीज़ों को पेश करिए आप, फिगर्स को पेश करिए, फैक्ट को पेश करिए, ताकि कम्युनिकेशन करना आसान हो जाए। नाउ नेक्स्ट वन इज करेक्ट, यूज करेक्ट स्पेलिंग, लैंग्वेज एंड ग्रामर। यस, व्हेनेवर यू आर टॉकिंग टू एनी ऑफ द पर्सन वे जस्ट थिंक अबाउट इट, जस्ट लैंग्वेज शुड बी करेक्ट एंड यू हैव टू यूज द करेक्ट ग्रामर ऑल्सो। नेक्स्ट वन इज कोहरेंट। सो कोहरेंट मीन्स, इफ यू गिव यू द मीनिंग ऑफ कोहरेंट, सो कोहरेंट मीन्स स्पष्ट इन हिंदी। सो व्हाट यू टेल हियर, योर वर्ड शुड मेक सेंस एंड शुड बी रिलेटेड टू मेन टॉपिक। यस, जो भी कुछ कहना चाह रहे हो आप स्पष्ट कहिए, वो आपका मेन टॉपिक से रिलेटेड हो, मेन टॉपिक से हटके ना हो। नेक्स्ट वन इज कंप्लीट, योर मैसेज शुड हैव ऑल द नीडेड इंफॉर्मेशन। यस, कि जो आप कहना चाह रहे हो उसमें जरूरत की सारी चीजें शामिल हों, दैट इज कॉल्ड कंप्लीट। नेक्स्ट वन इज कर्टियस, मीन्स विनम्र, कि आप जब भी कुछ कहें, आप किसी से कहें, जरूरत के हिसाब से विनम्र जरूर रहें आप, बी रिस्पेक्टफुल, फ्रेंडली एंड ऑनेस्ट। ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट द फर्स्ट सेशन। ओके, सो नाउ इन नेक्स्ट वीडियो वी विल कमिंग टू द वर्बल कम्युनिकेशन एंड देन आफ्टर वी विल कमिंग टू द नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। Okay friends, so this is the end of session 1. Thank you so much for being with us from starting till the end of the video. So I have a request for you, that please don't forget to like and subscribe, comment on my YouTube channel, and please share your valuable feedback also. So I just want to say thanks once again, and we will meet in next video for the rest of the session.